हूँ। अरे सही बताओ क्या कर रहे हो? अरे मीना मैं मजाक कर रहा था। आज तुम्हारे लिए एक बहुत ही सुंदर चीज बनाना है मुझे। लेकिन राहुल इसकी क्या जरूरत है? अरे मीना वो सब तुम छोड़ो, जाओ और खाने के लिए कुछ बना दो। अरे हाँ राहुल अभी जा रहे हूँ, बाय बाय। तो चलो अब मैं यहाँ से कुछ सब्जियों को ले चलती हूँ। यार अगर आप एक बार मेरे हाथों का खाना खा लोगे तो आप उंगलियां चाटते रह तो जाओगे। अब मैं मीना के लिए वो चीज बनाना स्टार्ट कर दूँ। अरे राहुल आज मैं तुम्हारे लिए ये सब्जी बनाऊंगी। अरे मीना ये सब्जी तो बहुत ही खराब